आज हमारे पास आई एक फैमिली कार जिसका नाम है Hyundai ग्रैंड i10 2019 का ये मॉडल है। साइड से आप कार की प्रोफाइल देख सकते हैं एंड ये बैक से प्रोफाइल। आइए कार अनलॉक कर लेते हैं एंड कार को अंदर से भी एक्सप्लोर कर लेते हैं। एंड ये आपके पावर विंडोज के कंट्रोल, ओवरवीएम के कंट्रोल, ये डोर अनलॉक करने का बटन, लाइट के कंट्रोल, इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर, Hyundai का लोगो, 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन मिल जाता है आपको इस कार में, USB एंड ऑक्स के पोर्ट, AC के कंट्रोल्स एंड ये इंफोटेनमेंट सिस्टम, AC वेंट्स, ये पावर विंडो का कंट्रोल एंड ये रियर व्यू मिरर, इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर, ये लाइट्स के कंट्रोल, ये मोड के कंट्रोल, ये वॉल्यूम्स के कंट्रोल एंड ये वाइपर के कंट्रोल दिए गए हैं। ये ड्राइवर साइड सनवाइज़र, ये पैसेंजर साइड सनवाइज़र मिरर के साथ, यहाँ लाइट दी गई है एंड माइक दिया गया है एंड ये मैनुअल हैंड ब्रेक, ये सीट्स एंड ये इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर आपको फ्यूल, स्पीड, RPM मीटर एंड ये पेडल्स, ये ओवरवीएम के कंट्रोल, पावर विंडोज के कंट्रोल एंड अब सेकेंड रो सीट्स भी देख लेते हैं। ये डोर अनलॉक करने का बटन, सीट्स पर पॉकेट दिए गए हैं एंड कुछ ऐसा दिखता है डैशबोर्ड, ये पार्सल ट्रे एंड अब ओपन कर लेते हैं बूट। इस कार में आपको 256 लीटर की बूट स्पेस मिल जाती है। इस कार ने भी क्रैश टेस्ट रेटिंग में 4 स्टार अचीव किए थे, मतलब ये भी कार फैमिली के लिए सेफ है। ये स्पेयर व्हील, टूल किट एंड कुछ ऐसा दिखता है पीछे से फ्रंट। ये पार्किंग कैमरा दिया गया है एंड ये साइड प्रोफाइल, ये ग्रैंड i10 की बैचिंग एंड कुछ ऐसा है इसका फ्रंट लुक। आइए इंजन स्टार्ट करके इंजन साउंड भी सुना देता हूँ। इस कार में आपको 1197 सीसी का पेट्रोल इंजन मिलता है जो 65 bhp एट 98 न्यूटन मीटर का टॉर्क निकलता है। कुछ ऐसा है इंजन, बैटरी एंड कैसे लगे आपको Hyundai ग्रैंड i10 प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। एंड ये कार भी फॉर सेल है इन नासिक, डिस्क्रिप्शन में डिटेल दिए गए हैं एंड थैंक यू सो मच।